जय एक्यूप्रेशर। मैं मधुसूदन पांडे, सचिव एक्यूप्रेशर परिषद झारखंड शाखा। आज हम बात करेंगे खांसी। खांसी जो है सीजनल बीमारी है, मौसम जब भी चेंज करता है जिसका इफेक्ट हमारे बॉडी पे पड़ता है, जिस कारण से खांसी जो है हमें होती है। खांसी से बचने के लिए, खांसी हो गई है तो उसके लिए हम एक्यूप्रेशर में क्या करें, इस पे हम आपको बताएंगे। तो यदि खांसी हो गई है तो सर्वप्रथम काढ़े का सेवन करें, जैसे तुलसी है, बाकस है या कालमेघ है, किसी भी काढ़ा को सेवन करें। साथ ही साथ एक्यूप्रेशर का पॉइंट ये भाग और ये भाग, ये पूरे भाग को हम एक्यूप्रेशर का पॉइंट करें। इसके अलावा ये भाग, ठीक है, इस पर पॉइंट करें। इससे खांसी में तुरंत राहत मिलेगी। धन्यवाद।